बन जो है वो आज बेक किए हैं एक ऑर्डर के लिए। और इसके अंदर जो है आप जैसे जानते हैं मैदा है, एक अंडा है, राइजिंग एजेंट है, नमक है, चीनी है, ऑयल है। और फिर इसकी फिलिंग में जो है हमने 2 चिकन बन्स बनाए हैं और 2 बीफ बन्स बनाए हैं। और इसको पिज़्ज़ा टेक्सचर देने के लिए इसके अंदर भी चीज़ की फिलिंग है और इसके ऊपर भी चीज़ की फिलिंग है। और साथ में जो है वो हमने इसमें ऑरिगेनो हर्ब में यूज़ किया है और उसके अलावा जो है हमने इसके ऊपर ऑलिव्स लगाए हैं और चीज़ की टॉपिंग की है। दैट्स इट।